खुश। हाँ देखो, गुड बॉय गुड बॉय। फिर क्राई नहीं करो। वहाँ टुमारो मामू जा रहे हैं ना, वाइट टाइगर देखने जा रहे हैं मामू टुमारो। क्राई करोगे ठीक नहीं होगा। साउंड ये देखो तो लिक्विड गिर रहा है नीचे, देखो तो। बिग टाइगर आया था मामू के पास, मामू ने वजी उसको मामू। गाइड किया उसको। ठीक होगा जल्दी। अरे इसका बर्थडे आ रहा है, मैं तो स्पाइडरमैन केक लेके आऊंगी। स्पाइडरमैन केक लाऊं? स्ट्रेट बैठो, स्ट्रेट। ये देखो साउंड कैसे आ रहा है वहाँ।